भैया मुझे तो खांसी हो रखी है, कल मेरी एग्ज़ाम है, पता नहीं आज मैं कैसे रिवीजन कर पाऊंगी। कुछ भी ठीक नहीं लग रहा। कोई बात नहीं, खांसी से क्या डरना, खोखो है ना, सब ठीक कर देगा। लेकिन कफ सिरप पीने से तो नींद आती है भैया, मैं पढ़ाई कैसे कर पाऊंगी? ये नेचुरल है, इसमें अल्कोहल और कोई आर्टिफिशियल फ्लेवर्स नहीं है। तुम्हें ड्राउजी फील नहीं होगा और तुम अपने एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर सकती हो। थैंक्स भैया, आपका प्यार और खो का कह रहे हैं तो अब मुझे पूरा कॉन्फिडेंस है, मैं बिना किसी परेशानी के अपनी एग्जाम की तैयारी कर सकती हूँ। खोखो खांसी भगाए, लाइफ आसान बनाए। आज ही ऑर्डर करें www.zoeticayurvedics.com पर।